हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मौसम बहुत अच्छा है और सुबह के 6 बजे हैं। हम लोग फिशिंग के लिए और आउटिंग के लिए जा रहे हैं। उत्तराखंड में अलाउ नहीं है, तो वी आर गोइंग टुवर्ड्स हिमाचल में यमुना रिवर बैंक के किनारे हम लोग बैठ के फिशिंग करेंगे और कुछ अच्छी रेसिपीज कुक करेंगे और फन करेंगे। तो अब ऑलमोस्ट हम लोग पहुंच चुके हैं डेस्टिनेशन की तरफ, हार्डली पहुंचने वाले हैं। भूख लग रही है, सबसे पहले मेरे ख्याल से सब लोग जाके मैगी पे अटैक करेंगे और मैगी खाएंगे। साइड व्यू देख सकते हैं, नहर है और कच्चा रास्ता है। ये हमारा डेस्टिनेशन आ गया और हम लोग चल दिए हैं रिवर बैंक की तरफ। जो सबसे आगे जा रहे हैं ब्राउन जैकेट में, ही और टीम लीडर मिस्टर डी सुरेश। बाकी सब लोगों ने अपना सामान ले लिया है, तो वी डिसाइडेड ऑलरेडी कि पहुंच के सबसे पहले मैगी बना के खानी है। अकॉर्डिंगली वी विल मीट वंस रेडी, मैगी इज रेडी टू ईट। तो ये है हमारी मैगी। सब कुछ बहुत अच्छा है, बट स्पून हम लोग लाना भूल गए हैं। तो इंडियन कल्चर देसी जुगाड़, हमने एक प्लेट को तोड़ के उसके स्पून बना लिए हैं। मैगी बहुत अच्छी लगी है, बनी बहुत अच्छी है और खाने में बहुत अच्छी लग रही है। हमारे जो कुक हैं मिस्टर राजीव रंजन हैं। मैगी फिनिश करने के बाद हम लोग फिशिंग करेंगे और ब्रेकफास्ट करेंगे। ही मिस्टर सोनू। ओहो, मैंने ऑलरेडी बेड ऑमलेट पे कब्जा कर लिया है, बहुत खुश हैं। मिस्टर राजीव रंजन इज आवर शेफ और टेस्ट से ज़्यादा प्यार होता है खाने में जो बनाते हैं। ऑमलेट बनाते हुए देख सकते हैं, ऑयल, एग्स, जूस, सारा सामान लेके आए हैं। और देखते हैं बाकी लोग क्या कर रहे हैं। सब लोगों ने अपनी पोजीशंस ले ली हैं और फिशिंग कर रहे हैं। मौसम अच्छा है, हल्के हल्के बादल हैं, व्यू बहुत अच्छा है। यमुना का काफ़ी चौड़ा बड़ा ये कॉर्नर है। मिस्टर डी सुरेश फिशिंग करते हुए, पानी बहुत साफ़ है और आवाज़ बिल्कुल साफ़ है, हम सुन सकते हैं। मिस्टर पप्पू, अवसर, बोथ आर द सेल्फी बॉयज, सेल्फीज लेते हुए। मिस्टर आशीष वेट कर रहे हैं ब्रेड ऑमलेट का, कब इनका टर्न है। तो फ्रेंड्स, ये था आज का ब्लॉग। होप आपको पसंद आया होगा। अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लें, तो डेट फर्दर हमारी वीडियोस मिलती रहें आपको और नए नए डेस्टिनेशन हम लोग एक्सप्लोर करेंगे और आपसे शेयर करेंगे। So these are fun time at Yamuna Bank.